दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। रावल रतन सिंह को छल से कैद किया खिलजी ने, कालजयी मित्रों से मिलकर दगा किया खिलजी ने। खिलजी का चित्तौड़गढ़ दुर्ग में एक संदेशा आया, जिसको सुनकर शक्ति शौर्य पर फिर अंधियारा छाया। 10 दिन के भीतर न पद्मिनी का डोला यदि आया, यदि न रूप की रानी को तुमने दिल्ली पहुंचाया, तो फिर राणा रतन सिंह का शीश कटा पाओगे। शाही शर्त न मानी तो पीछे पछताओगे। यह दारूण संवाद लहर सा दौड़ गया रणभण में, यह बिजली की तरह क्षितिज से फैल गया अंबर में। महारानी हिल गई, शक्ति का सिंहासन डोला था सतीत्व मजबूर, जुल्मी विजयी स्वर में बोला था। रुष्ट हुए बैठे थे सेनापति घोड़ा रणधीर, जिससे रण में भय खाती थी खिलजी की शमशीर। अन्य अनेकों मेवाड़ी योद्धा रण छोड़ गए थे, रत्न सिंह की संधि से नाता तोड़ गए थे। पर रानी ने प्रथम वीर गोरा को खोज निकाला, वह बन बन भटक रहा था मन में तिरस्कार की ज्वाला। गोरा ने पद्मिनी से खिलजी का पैगाम सुनाया, मगर वीरता का अपमानित ज्वार नहीं मिट पाया। बोला, मैं तो बहुत तुच्छ हूँ, राजनीति क्या जानूं, निर्वासित हूँ राजमुकुट की हट कैसे पहचानूं। बोली पद्मिनी, समय नहीं है वीर क्रोध करने का, अगर धरा की आन मिट गई घाव नहीं भरने का। दिल्ली गई पद्मिनी तो पीछे पछताओगे, जीते जी राजपूती कुल को दाग लगा जाओगे। राणा ने जो कहा किया वो माफ करो सेनानी, यह कहकर गोरा के कदमों पर झुकी पद्मिनी रानी। ये क्या करती हो, गोरा पीछे हट बोला, और राजपूती गरिमा का फिर धधक उठा था सोला। महारानी, तुम सिसोदिया कुल की जगदम्बा हो, प्राण प्रतिष्ठा एक लिंग की ज्योति अग्निगंधा हो। जब तक गोरा के कंधे पर दुर्जय शीस रहेगा, महाकाल से भी राणा का मस्तक नहीं कटेगा। तुम निश्चिंत रहो महलों में देखो समर भवानी, और खिलजी देखेगा केसरिया तलवारों का पानी। राणा के सकुशल आने तक गोरा नहीं मरेगा, एक पहाड़ तक सर कटने पर धड़ युद्ध करेगा। एक लिंग की शपथ महाराणा वापस आएंगे, महाप्रलय के घोर प्रभंजन न रोक पाएंगे। शब्द शब्द मेवाड़ी सेनापति का तो था तूफानी, शंकर के डमरू में जैसे जाएगी वीर भवानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, खिलजी मचला था पानी में आग लगा देने को, पर पानी प्यासा बैठा था ज्वाला पी लेने को। गोरा का आदेश हुआ सज गए 700 डोले, और बाकुड़े बादल से गोरा सेनापति बोले, खबर भेज दो खिलजी पर पद्मिनी स्वयं आती है, अन्य 700 सखिया भी वो साथ लाती है। स्वयं पद्मिनी ने बादल का कुमकुम तिलक किया था, दिल पर पत्थर रखकर भीगी आंखों से विदा किया था। और 700 सैनिक जो जम से भी भिड़ सकते थे, हर सैनिक सेनापति था लाखों से लड़ सकते थे। एक एक कर बैठ गए सज गई डोलियां पल में, मर मिटने की होड़ लग गई थी मेवारी दल में। हर डोली में एक वीर था चार उठाने वाले, पांचों ही संकट के गण की तरह समर मतवाले। बजा कूच का शंख सैनिकों ने जयकार लगाई, हर हर महादेव की ध्वनि से दसों दिशा लहराई। गोरा बादल के अंतस में जगी ज्योत की रेखा, मातृभूमि चित्तौड़गढ़ को फिर जी भर कर देखा। कर अंतिम प्रणाम चढ़े घोड़े पर सुभट अभिमानी, देशभक्ति की निकल पड़े लिखने वो अमर कहानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, जा पहुंची डोलियां एक दिन खिलजी के सरहद में, उधर दूत भी जा पहुंचा खिलजी के रंग महल में। बोला शहंशाह, पद्मिनी मल्लिका बनने आई है, रानी अपने साथ हुस्न की कलियां भी लाई है।
मगर एक फरियाद उसकी फ़कत पूरी करवा दो, राणा रतन सिंह से एक बार मिलवा दो। खिलजी उछल पड़ा, कह फौरन यह हुक्म दिया था, बड़े शौक से मिलने का शाही फरमान दिया था। वह शाही फरमान दूत ने घोड़ा तक पहुंचाया, घोड़ा झूम उठे, उस क्षण बादल को पास बुलाया। बोले, बेटा वक्त आ गया अब कट मरने का, मातृभूमि मेवाड़ धड़ा का दूध सफल करने का। ये लोहार पद्मिनी भेष में बंदी ग्रह जाएगा, केवल 10 डोलियां लिए गोरा पीछे धाएगा। यह बंधन काटेगा, हम राणा को मुक्त करेंगे, घुड़सवार कुछ उधर आर में ही तैयार रहेंगे। जैसे ही राणा आए वो सब आंधी बन जाए, और उन्हें चित्तौर दुर्ग पर वो सकुशल पहुंचाए। अगर भेद खुल जाए वीर तो पल की देर न करना, और शाही सेना आ पहुंचे तो बढ़कर रण करना। राणा जाए जिधर शत्रु को उधर न बढ़ने देना, और एक यमन को भी उस पथ पाँव न धरने देना। मेरे लाल लाडले बादल आन न जाने पाए, तिल तिल कट मरना मेवाड़ी मान न जाने पाए। ऐसा ही होगा काका, राजपूती अमर रहेगी, बादल की मिट्टी में गौरव की गंध रहेगी। तो फिर आजा बेटा, बादल सीने से तुझे लगा लूं, हो न सके शायद अब मिलन, अंतिम लाड़ लड़ा लूं। यह कह बाहों में बढ़कर बादल को गले लगाया, धरती कांप गई, अंबर का अंतश मन भर आया। सावधान, कह पुण्य पथ पर बढ़े गोरा सेनानी, पोंछ लिया झट से मुड़कर बूढ़ी आंखों का पानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी, गोरा की चातुरी चली राणा के बंधन काटे, छांट छांट कर शाही पहरेदारों के सर काटे। लिपट गए घोड़ा से राणा, गलती पर पछताए, सेनापति की नमक हलाली देख नयन भर आए। पर खिलजी का सेनापति पहले से ही संकित था, वो मेवाड़ी चट्टानी वीरों से आतंकित था। जब उसने लिया समझ पद्मिनी नहीं आई है, मेवाड़ी सेना खिलजी की मौत साथ लाई है। पहले से तैयार सैन्य दल को उसने ललकारा, निकल पड़ा टिड्डी दल रण का, बजने लगा नगाड़ा। दृष्टि फिरी घोड़ा की, माणी राणा को समझाया, रण मतवालों को रोना रोका, जबरन चित्तौर पठाया। राणा चले तभी शाही सेना लहरा कर आई, खिलजी की लाखों नंगी तलवारें पड़ी दिखाई। खिलजी ललकारा, दुश्मन को भाग न जाने देना, रतन सिंह का शीश काट कर ही वीरों दम लेना। टूट पड़ो मेवारी शेरो, बादल सिंह ललकारा, हर हर महादेव का गर्जा नवभेदी जयकारा। निकल डोलियों से मेवारी बिजली लगी चमकने, काली का खप्पड़ भरने तलवारें लगी खटकने। राणा के पथ पर शाही सेनापति तनिक बढ़ा था, पर उस पर तो गोरा हिमगिरी सा अड़ा खड़ा था। कहा, जफर से एक कदम भी आगे बढ़ न सकोगे, यदि आदेश न माना तो कुत्ते की मौत मरोगे। रतन सिंह तो दूर, उसकी छाया तुम्हें न मिलेगी। दिल्ली की भीषण सेना की होली अभी जलेगी। यह कह के महाकाल बन घोड़ा रण में हुंकारा, लगा काटने शीस बही समर में रक्त की धारा। खिलजी की असंख्य सेना से घेर गोरा घिरे हुए थे, लेकिन मानो वो रण में मृत्युंजय बने हुए थे। पूर्ण प्रकाशित होते हैं जैसे अघृत पापों से, फूल खिला रहता असंख्य कांटों के संतापों से। वो मेवाड़ी शेर अकेला लाखों से लड़ता था, बढ़ा जिस तरफ वीर उधर ही विजय मंत्र पढ़ता था। इस भीषण रण में दहली थी दिल्ली की दीवारें, घोड़ा से टकरा कर टूटी खिलजी की तलवारें। मगर कयामत देख अंत में छल से काम लिया था, घोड़ा की जंघा पर अरी ने छिपकर वार किया था। वही गिरे वीर वर घोड़ा, जफर सामने आया, शीस उतार दिया धोखा देकर मन में हर्षाया। मगर वह रे मेवारी घोड़ा,
घोड़ा का दर भी दौड़ा, किया जफर पर वार के जैसे सर पर गिरा हथौड़ा। एक बार में ही शाही सेनापति चीर दिया था, जफर मोहम्मद को केवल धड़ ने निर्जीव किया था। ज्यों ही जफर कटा शाही सेना का साहस लड़ जा, काका का धड़ देख कर बादल सिंह महारुद्र सा गरजा। अरे कायरो नीच बांगड़ो, छल से रण करते हो, किस बूते पर जवा मर्द होने का दम भरते हो। यह कहकर बादल उसी क्षण बिजली बन करके टूटा था, मानो धरती पर अंबर से अग्नि शिरा छूटा था। ज्वालामुखी फटा हो जैसे दरिया हो तूफानी, सदियां दोहराएंगे बादल की रण रंग कहानी। अरी का भाला लगा पेट में आंतें निकल पड़ी थी, जख्मी बादल पर लाखों तलवारें खींची पड़ी थी। कसकर बांध लिया आंतों को केसर या पगड़ी से, रंचक डिगा न वो प्रलयंकर सम्मुख मृत्यु खड़ी से। अब बादल तूफान बन गया, शक्ति बनी फौलादी, मानो खप्पड़ लेकर रण में लड़ती हो आजादी। उधर बीरवर घोड़ा का धर अरिदल काट रहा था, और इधर बादल लाशों से भूतल पाट रहा था। आगे पीछे दाएं बाएं जमकर लड़ी लड़ाई, उस दिन समर भूमि में लाखों बादल पड़े दिखाई। मगर हुआ परिणाम वही की जो होना था, उनको तो कण कण अरियों के शौर्य से धोना था। मेवारी सीमा में राणा सकुशल पहुंच गए थे, गोरा बादल तिल तिल कर रण में खेत रहे थे। एक एक कर मिटे सभी मेवारी वीर सिपाही, रतन सिंह पर लेकिन रंचक आंच न आने पाई। गोरा बादल के शव पर भारत माता रोई थी, उसने अपनी दो प्यारी ज्वलंत मनियां खोई थी। धन्य धरा मेवार, धन्य गोरा बादल बलिदानी, जिनके बल से रहा पद्मिनी का सत्यत्व अभिमानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी। दोहराता हूँ सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी।